नमस्कार दोस्तों, मैं एसपी सिंह एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। और मैं आज आपको बताना चाहूँगा खांसी के लिए इंस्टेंट रिलीफ कैसे लिया जाए। तो दोस्तों, ये मेडिसिन है स्वालिन। नाम तो आपने सुना ही होगा, आम मेडिकल स्टोर पे मिल जाती है। और ये यूनानी मेडिसिन है और ये बहुत ही असरदार है, लेकिन इसके लेने के तरीके आपको सीखने होंगे। नॉर्मली लोग इसको जो है चूस के लेते हैं, लेकिन इंस्टेंट अगर आपको रिलीफ चाहिए, ज़्यादा खांसी आपको आ रही है, तो आप ल्यूक वार्म वाटर, जो गुनगुना पानी होता है, उसके साथ में 2 टैबलेट्स आपको चाप के पानी के साथ लेना होगा। तो आप जैसे ही इसे लेंगे आपको खांसी में काफ़ी राहत होगी। और दूसरी मेडिसिन है दोस्तों स्ट्रेप्सिल्स। इस स्ट्रेप्सिल से जो हमारा सोर थ्रोट होता है, जो रेडिश थ्रोट होता है, उसमें काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। और इसको दोस्तों आप ले सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है ये आपके थ्रोट इन्फेक्शन के लिए। और दोस्तों, इसको ज़्यादा नहीं लेना चाहिए क्योंकि इससे ड्राइनेस होता है गले में। और ये जो है इसको आप मिनिमम 2 टैबलेट्स आप ले सकते हैं, और एवरी 2 आवर्स 1 टैबलेट च्यू। और ये दोस्तों 1 टैबलेट एवरी 3 आवर्स आप च्यू कर सकते हैं। ओके दोस्तों।